सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं पोको C75 5G के फ़ोन में ऑयल प्रॉब्लम सोल्व कैसे करें। याद गाइस आवाज़ कैसे बढ़ाएं अगर कम आ रही है। इस वीडियो में लाइक करके बताएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस ना भूलें। सेटिंग को ओपन करना, ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने में साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे 4 प्रकार का वॉल्यूम है। जिसका वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो, रिंगटोन का, अलार्म का, जो भी वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो वॉल्यूम पे यहाँ से ऑन कर सकते हो। इसके बाद नीचे है ऑटो वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके तो इसको 150% बढ़ा सकते हो। अगर ये बंद रहेगा तो 100% बढ़ेगा वॉल्यूम। अगर यहाँ से हम ऑन कर देते हैं ऑप्शन, तो यहाँ पे देख सकते हैं 150% बता रहा है कि वॉल्यूम यहाँ से बढ़ जाएगा। इसी तरह से वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कर पाओगे। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छे लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चैनल में गाइस नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब